इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, अगर आपके पास ईयरबड्स है एंड उसमें सिर्फ एक तरफ से ही सिर्फ साउंड आती है, तो इस वन साइड साउंड की प्रॉब्लम को आप किस तरह से फिक्स कर सकते हैं वो आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, काफ़ी सारे लोगों के ईयरबड्स में वन साइड साउंड की प्रॉब्लम आती है। एक ही तरफ से साउंड आती है, दूसरी तरफ से आपकी साउंड जो है प्ले नहीं होती है, या फिर साउंड आपको सुनाई नहीं देती है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाए वो बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। देखिए, ईयरबड्स हो या ईयरफोन हो, काफ़ी सारे जो है ऑटोमेटिकली ईयरफोन्स का सिस्टम इस तरह से होता है कि एक ही ईयरफोन में वॉइस चलती है, दूसरे में अपने आप बंद हो जाती है। ठीक है, ये जो जब भी ईयरबड्स हो या फिर ईयरफोन हो जब बनाए जाते हैं तो उसमें उस तरह की सेटिंग की जाती है। बेसिकली उसमें जो बीच में ईयरफोन्स पे आपको बीच में एक बटन मिलता है, तो वहाँ से वो सेटिंग होती है। ईयरबड्स का भी अंदर में कुछ इसी तरह की सेटिंग होती है, बट हम अगर चाहे तो इस तरह से मतलब ट्राई कर सकते हैं कि दोनों ही तरफ से साउंड आए, इस तरह की कुछ सेटिंग की जा सकती है। बेसिकली इसके लिए आपको कुछ सेटिंग बताता हूँ। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। ठीक है, सेटिंग में आने के बाद यहाँ से आपको जो है ऐप इन्फो में चले जाना है। ठीक है, यहाँ से ऐप मैनेजर या फिर ऐप नोटिफिकेशन होगा तो उसके अंदर चले जाइए। यहाँ पर आपके फ़ोन में जो जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो आपको यहाँ पर ब्लूटूथ नामक का जो ऐप है उसे फाइंड करना है, ब्लूटूथ को ढूंढना है। ठीक है, क्योंकि ईयरबड्स हमारे ब्लूटूथ के थ्रू चलते हैं, तो आपको ब्लूटूथ ऐप को यहाँ पर फाइंड करना है, देखना है। अगर आपको यहाँ पर ब्लूटूथ नहीं मिलता है तो उस केस में हम यहाँ से सर्च करेंगे डायरेक्टली, एंड यहाँ से हमें ब्लूटूथ को सर्च कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर सर्च करोगे आपको ब्लूटूथ मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ से मैं एक बार सर्च कर लेता हूँ ब्लूटूथ को। इसके बाद हमें ब्लूटूथ का जो ऐप है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो ब्लूटूथ को यहाँ से हम सर्च कर लेंगे, एंड उसके आपको यहाँ पर जो है उसका ऐप इन्फो आपको यहाँ से ओपन कर लेना पड़ेगा। इसका ऐप इन्फो यहाँ से आप जैसे ओपन करोगे वहाँ पर अगले प्रोसेस में आपको बता देता हूँ। ठीक है, यहाँ से हमने ब्लूटूथ लिख दिया। यहाँ पर देखिए ऐप इन्फो आ चुका है ब्लूटूथ ऐप का। तो यहाँ से क्लियर डाटा इसका आपको करना है। क्लियर डाटा और क्लियर कैचे के ऊपर आपको दबा देना है, यहाँ से ओके करना है। इसके अलावा एक और सेटिंग आपको करनी है। इसके बाद अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करना है। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद आपको अपने फिर से ब्लूटूथ को ऑन करना है। ब्लूटूथ की सेटिंग में आ जाएंगे, और यहाँ से कनेक्टेड डिवाइस में अगर आपने अपना ईयरबड्स कनेक्ट कर रखा है तो उसे यहाँ से आपको पहले हटा देना है। ठीक है, यहाँ पर फिलहाल हमारा नहीं है, बट यहाँ से हो तो उसे फॉरगेट पर कीजिए या फिर डिलीट कर दीजिए, और फिर से एक बार नए से जो है अपने ब्लूटूथ को ईयरबड्स को ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कीजिए। इस बार आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बट फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो उस केस में आपको ये समझ लेना है कि आपके ईयरबड्स के अंदर जो है एक सिर्फ वन साइड जो है साउंड या फिर म्यूज़िक चलने की सेटिंग अपने आप हो रखी है। इसे आप ठीक करवाना चाह सकते हैं तो उसके लिए आपको अपने नियर बाय स्टोर से ही कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।